Hello student, how are you? So from today I am going to start our first chapter of class 12th. And what about the first chapter of class 12th? It is electric charge and field. So the two things here is electric charge and electric field. So firstly I will discuss about the charge. So charge. Our first topic is charge. To understand what is charge, we should think about the attitude of a person. So there are three attitudes. One is the positive, other is negative, and the third one is the neutral. So three things are there. One is positive, other is negative, and the third one is the neutral. Now what about the positive attitude? So positive attitude means if a person is in need of the money, then he will be always ready to help that person. Means the positive will provide the money to the other. So if person is giving the money to the other, then he becomes the positive. And what about the negative? The person who is taking the money becomes the negative. One giving the money, other taking the money. भाई एक जो दे रहा है वो पॉजिटिव बन जाता है और जो ले लेता है वो बन जाता है नेगेटिव. और द थर्ड पर्सन, एक ऐसा पर्सन जो ना तो देगा ना तो लेगा, ही डज नॉट बिलीव ऑन इन गिविंग द मनी और द टेकिंग ऑफ मनी. सो दैट टाइप ऑफ पर्सन इज द न्यूट्रल पर्सन. सो थ्री पॉसिबिलिटीज, पॉजिटिव, negative and the neutral. And now how this one is related with the charge? If one is here X, I am taking this one as the X, and other one is Y. The two objects are there, one is X, another is the Y. So he has neither taken the electron and he has also neither taken the electron. So there is no exchange. It means there is no exchange of electrons. Now, if X is giving one number of electrons to the Y, one electron. अभी हम बात कर रहे थे कि एक देता है और दूसरा लेता है. तो देता और लेता क्या है? तो कह रहे हैं कि रुपीस पॉजिटिव व्हेन पर्सन गिव्स द मनी. So money will be in the form of rupees, and person who is taking the money, so here also he is taking the money in the form of rupees. So in the same way, in case of the object, there will be the give and take of the electrons. So if X is giving one number of electrons to the Y, so its attitude becomes positive. And now the attitude of Y becomes negative. So X becomes positive and Y becomes negative. So how much positive? One positive and one negative. And how much electron is transferred? It is one electron. Now if two electrons at the place of one, now I am writing here two number of electrons. So if X is giving two number of electrons to the Y, so how much here will be the two negative and here will be the two positive. Though two electrons इसने दिया और इसने two electrons लिया, तो जो देगा वो positive और जो लेगा वो negative. So what is charge? How a body get charged? Body gets charged by the exchange of electrons. Here we can see that body gets charged by the exchange of electrons. So what is charge? If a body is either giving the electron or accepting the electron, then body gets charged. How can we define the charge? Now we can get the concept of charge, that charge, if a body is either giving the electron or accepting the electron, then body get
charge. Now, what will be the formula of charge? So, if we are taking the symbol of charge as a Q, so we can write here ki how much charge Q is equal to the 2 number of electrons get transferred. So, there will be the plus and how much electron? 2 number of electrons. And what about the Y? Here's also charge. How much electron? So, as this Y is accepting the electrons, so here will be the minus. भाई जो देता है वो प्लस और जो लेता है वो माइनस. तो इसने कितना लिया? इसने लिया है 2 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. इसने कितना दिया है? इसने दिया है 2 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, देने वाला प्लस और लेने वाला माइनस. सो एट द सेम वे, इन द सेम वे, इफ वी आर टेकिंग एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मीन्स इफ एक्स इज जस्ट releasing n number of electrons to the Y. So, here will be the X will acquire the charge of positive nature. X will acquire the charge of positive nature. X ne diya, to aa jayega plus. Kitna diya, to kahenge aa jayega n. Aur kya diya, to electron. So, Q is equal to the plus Ne. It's the charge on X. Now, in case of Y, we can write here Q is equal to the Y ne kya kiya? Y ne electron liya, to lene wala minus. Aur kitna liya? To kahenge N liya. Aur kya liya? To E liya. So, here we get the formula of charge, that is Q is equal to the plus Ne and Q is equal to the minus Ne. So, we can combine these two formulas, we can combine these two and can write a single formula, Q is equal to the plus minus Ne. So, here we got the formula of charge, that is Q is equal to the plus minus Ne. Now, see, what is charge? A revision about the charge. If a body either loses electrons or gains electrons, then body get charged. And what is formula of charge? So Q is equal to the plus minus Ne. What is N? So N is equal to the integral number. If one number of electron, then it will be 1. If 2 number of electron, then it will be 2. If 3 number of electron, then it will be 3. तो जितना भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ उसको लिख देंगे. एंड व्हाट इज ई? ई इज द चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन. व्हाट इज ई? इज चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन. नाउ आई एम राइटिंग हियर द वैल्यू ऑफ ई. सो हियर विल बी द ई इज इक्वल टू द 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलाम. Q is equal to plus minus Ne, N is number of electrons, E is the charge on an electron, and what is the value of E? E is equal to the 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So, after this discussion, that was charge, what is charge? Then we discussed about the formula of charge. Our next topic is the quantization of charge. Listen, topic is quantization of charge. So, I am writing here quantization of charge. So, here we got the formula Q is equal to the plus minus Ne. Quantization. Quantization of charge. So, see, I have already written what is Q. Q is equal to the plus minus Ne.
it is quantization of charge. This formula is the quantization of charge. It is the formula of charge and is also the quantization of charge. So, what is quantization of charge? We can say that charge which can exist in nature, agar koi charge paya ja raha hai, is nature mein exist karta hai, then it will always be, it will be equal to the number of electrons transferred from one body to the another body. Or we can say charge is equal to the integral multiple of charge on an electron. भाई जो भी चार्ज पाया जाएगा नेचर में उस वो तो कन्फर्म है कि भाई वन इलेक्ट्रॉन के बराबर पाया जाएगा, टू इलेक्ट्रॉन के बराबर पाया जाएगा, थ्री इलेक्ट्रॉन के बराबर पाया जाएगा, इक्वल टू फोर इलेक्ट्रॉन होगा, टेन इलेक्ट्रॉन होगा, इलेवन होगा, ट्वेंटी होगा, ऐसा ही कुछ होगा भाई. 11.33 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर नहीं हो सकते हैं. जब भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा इट विल ऑलवेज बी इक्वल टू द इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन. So, it is quantization of charge. Charge which can exist in nature will be equal to the integral multiple of charge on an electron. और दिया होगा तो plus आएगा, लिया होगा तो minus आएगा. So, it was quantization of charge. Now, see, one question is there. We are discussing about one numericals. Regarding the quantization of charge. So see how it works. If one coulomb is given, then question is how much number of electrons are responsible to form this one coulomb charge. If one coulomb charge is given and question is find out how much number of electrons are responsible to form this one coulomb of charge. So you can write here value of Q is equal to the one coulomb and N is question how much number of electrons, and what about the E? E is equal to the 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. It's known value of charge and electron. तो भाई आपको n की वैल्यू पता करना है तो हम लिख देंगे फॉर्मूला q इज इक्वल टू द n e. आई एम नॉट राइटिंग हियर माइनस और द प्लस. वन कूलम मीन्स इट इज पॉजिटिव इन नेचर, इफ नॉट नेगेटिव इज मेंशनड ओवर हियर. तो अब लिख लेंगे n इज इक्वल टू द q बाई e. अरे ये कहां से आ गया n इज इक्वल टू द q बाई e. देखिए ना q इज इक्वल टू द n e. So, n is equal to the q by e. Now, what is value of q in the question? It is 1 coulomb. So, likh dete hai 1 coulomb is equal to the 1 and divided by e. Kya hai e ki value? 1.6 into 10 to the power minus 19. Aray, ye to bahut hi tough question aa gaya. But ye kaise solve karenge? Dekhiye, ye bahut easy hai. पहले आपने क्या किया, इसका एक डेसिमल हटाया. सो हियर विल बी द टैन इनटू टैन टू द पावर, इट इज नेगेटिव, सो व्हेन इट विल मूव अपसाइड इट विल बी द 19 एंड डिवाइडेड बाय 16. सो जस्ट फॉर कन्वीनियंस वी कैन टेक एन इज इक्वल टू द, अभी हम सोच रहे हैं ना इसको 19 के बजाय क्या कर दें, इसको कर दें इधर में 18 कर दें, इधर में 10 और ले लें तो आ जाएगा 10 था, इसका 1 ले लेंगे तो आ जाएगा 100 इंटू 10 टू द पावर 18 और नीचे में क्या था तो कहेंगे 16 था. नाउ 4 जा 16, 4 2 जा 8, 4 5 जा 20. अभी और सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 6.25 इंटू 10 टू द पावर 18. अब अपने को ये सोचना है कि कितना इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ है, तो क्या आपको लगता है कि 6.22 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो सकते हैं? गलत सोच रहे हैं. पहले आप देखिए 6.25 इतना नहीं है, इंटू 10 टू द पावर 18 तो ये डेसिमल हट जाएगा.
So how much number of electrons are responsible to form the 1 coulomb of charge? So here we get the answer, n is equal to the 6.25 into 10 to the power 18 number of electrons are responsible to form the 1 coulomb of charge. अब आप बताइए कि 1 coulomb of charge एक छोटा charge है या एक बड़ा charge है? तो आप समझ सकते हैं कि 6.25 into 10 to the power 18 बहुत बड़ी quantity है. इतने number of electrons से 1 coulomb of charge बन रहा है. तो एक बड़ा ही charge है. 1 coulomb of charge क्या है? एक बड़ा charge है. Now, so in this way we can use the concept of quantization of charge. Quantization of charge to solve the questions. And here we solved one question, that is how much number of electrons will form the 1 coulomb of charge. Now see, if another question is given, that question, see your question, if 10 to the power 20 number of electrons transferred from glass rod to silk, then find out total charge on glass rod and silk thread. देखिए भाई क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कह रहा है इफ 10 टू द पावर 20 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर्ड फ्रॉम ग्लास रॉड टू द सिल्क देन फाइंड आउट टोटल चार्ज ऑन ग्लास रॉड एंड सिल्क. दो पर क्वेश्चन है, पहले मैंने एक्स और वाई पढ़ाया था, अभी ग्लास रॉड और सिल्क ऐसे बोल रहे हैं. तो भाई गया किससे है? ग्लास रॉड से. ग्लास रॉड से क्या है? तो दिया है ग्लास रॉड. तो कहेंगे देने वाला प्लस, और फॉर्मूला क्या होता है? एनी देने वाला प्लस, अब फॉर्मूला क्या होता है एनी? सो क्यू इज इक्वल टू द प्लस एन की वैल्यू 10 टू द पावर 20 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, 10 टू 20 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर्ड. और e की वैल्यू तो कहेंगे 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलाम. तो टोटल कितना आ गया? तो आप लिखेंगे q इज इक्वल टू, देखो सिल्क के लिए ऐसे लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं, चार्ज ऑन सिल्क, सॉरी ग्लास, फर्स्टली वी आर डिस्कसिंग अबाउट द ग्लास, सो चार्ज ऑन ग्लास. तो आपने सॉल्व किया 1.6, तो आ जाएगा 1.6 इनटू 10 टू द पावर. अब इधर में प्लस 20, ऊपर में 20 और इधर में माइनस 20, तो टोटल ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई? 20 और 19 आ गया 39, है कि नहीं? नहीं भाई, आपने ध्यान नहीं दिया, प्लस 20 एंड माइनस 19. सो हियर विल बी द 1 10 टू पावर 1. सो q इज इक्वल टू द 10 टू पावर 1 मींस व्हाट? 10. सो हियर विल बी द 6 कूलाम. 10 टू द पावर 20 नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सिल्क ग्लास रॉड से गया सिल्क पे, तो ग्लास रॉड पे आ गया, 16 कूलाम. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि मैंने आपको 100 रुपये दिए, तो मैं क्या? पॉजिटिव. आप क्या? नेगेटिव. मैंने कितने दिए? तो प्लस 100. आपने लिए तो माइनस 100. कहने का मतलब यह है कि देयर इज नो नीड ऑफ कैलकुलेटिंग द चार्ज ऑन सिल्क. भाई जितना इसने दिया है उतना है उसने लिया है. तो यहां से आ जाएगा चार्ज ऑन सिल्क इज इक्वल टू द, देखो यहां प्लस लगाते हैं ना, प्लस दिया था, तो यहां क्या आ जाएगा? लेने वाला माइनस और 16 कूलाम. सो हियर वी सॉल्व दिस क्वेश्चन
by the help of which concept? Quantization of charge. Quantization of charge, Q is equal to the plus minus any, taking the help of plus as well as of minus. Now see here about the next one. One more question is there. देखो बच्चों ये वीडियो तो मैं YouTube पर ही लोड कर रहा हूँ तो जैसे मैं मिटा दिया क्लास रहता है तो आप वेट करते हैं आप नोट करते हैं इसको तो आप इसको पॉज कर लेंगे और इसको नोट कर लेंगे कॉपी पे. नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. इज 3.2 इंटू 10^10 -20 कूलम एग्जिस्ट इन नेचर. इज 3.2 इंटू 10^-20 कूलम एग्जिस्ट इन नेचर. वन क्वेश्चन इज देयर. So in this question, will this 3.2 into the power minus 20 coulomb exist in nature? So we can check from the formula Q is equal to the plus minus any. So here's charge is positive in nature, so we can write here Q is equal to the plus any. Abhi nikalna n. N is equal to the Q by E. भाई कैसे चेक करेंगे एग्जिस्ट करेगा कि नहीं. अगर हमारा n की वैल्यू इंटीग्रल नंबर आ रहा है तो एग्जिस्ट करेगा और अगर इंटीग्रल नंबर नहीं आ रहा है तो एग्जिस्ट नहीं करेगा. सो व्हाट्स द वैल्यू ऑफ q. भाई देखो यहाँ लिखा हुआ है 3.2 इंटू 10^-20 माइनस 20 एंड डिवाइडेड बाई ई. सो 1.6 बोलिए इंटू 10^10 माइनस 19. रिपीट क्या करिए. यू शुड ऑलवेज फील डैट यू आर इन अ क्लास. सोचा करो क्या कर रहे. सो 1.16 इसको काटेंगे तो भी आ जाएगा 2 आ जाएगा 1.6 टू 3.2 और इधर में ले जाएंगे तो आ जाएगा n इज इक्वल टू द 2 इंटू 10^10. ऊपर में देखो था माइनस 20 अभी ये ऊपर गया माइनस 90 प्लस 19. So n is equal to the 2 into 10^-1. माइनस वन अब ये माइनस है नीचे जाएगा. सो हियर विल बी द 2 डिवाइडेड बाय 10 इज इक्वल टू द 0.2. सो दिस 3.2 इज फाउंड बाय द ट्रांसफर ऑफ हाउ मच इलेक्ट्रॉन. इट इज 0.2. तो 0.2 इज नॉट अ एन इंटीग्रल नंबर. भाई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ऐसा ही होगा. तो ये 0.2 एज इट इज नॉट एन इंटीग्रल नंबर सो इट इज नॉट पॉसिबल टू एग्जिस्ट द चार्ज ऑफ 3.2 इंटू 10^-19 कूलम. भाई जो सबसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे छोटा चार्ज जो नेचर में एग्जिस्ट करेगा जो सबसे छोटा नेचर में पाया जाएगा तो आप आंसर क्या करेंगे. भाई अगर इलेक्ट्रॉन का ही मल्टीपल इंटीग्रल हो रहा है तो सबसे छोटा चार्ज क्या होगा. इलेक्ट्रॉन होगा. सो द स्मॉलेस्ट चार्ज विच कैन एग्जिस्ट इन नेचर इट इज 1.6 इंटू 10^-19 कूलम. इफ क्वेश्चन इज आस्क्ड व्हाट इज द स्मॉलेस्ट चार्ज विच कैन एग्जिस्ट इन नेचर देन योर आंसर विल बी लिसन इट इज चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन और इट इज चार्ज ऑन अ प्रोटॉन. ऐसा क्यों. क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज पाया जाता है वही प्रोटॉन पे पाया जाता है. दोनों के चार्जेस आपस में क्या होते हैं सेम होते हैं. इलेक्ट्रॉन वाला नेगेटिव होता है नेचर में प्रोटॉन वाला पॉजिटिव होता है नेचर में. तो इक्वल स्मॉलेस्ट चार्ज इट इज 1.6 × 10^-19 कूलम. किसका. इलेक्ट्रॉन वाला तो -1.6 × 10^-19 कूलम. प्रोटॉन वाला तो प्लस 1.6 × 10^-19 कूलम. माइनस 19 से छोटा माइनस 20 इसलिए ये वाला चार्ज एग्जिस्ट नहीं किया. सो वी गेट द इंफॉर्मेशन दैट दिस चार्ज
charge will not exist in nature. So in this way you can utilize the concept of quantization of charge. Iska aap istemal kar sakte hain. Dekhiye iske baad तो पहले आप सोचे कि मैंने आज क्या बताया, हल्का सा एक रिवीजन. फर्स्टली इट वॉज चार्ज. व्हाट इज चार्ज? इफ अ बॉडी आइदर लूजेज इलेक्ट्रॉन्स और गेन्स इलेक्ट्रॉन्स, देन बॉडी गेट चार्ज. सो इट्स द कॉन्सेप्ट ऑफ चार्ज. नाउ व्हाट इज क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज? चार्ज विच कैन एग्जिस्ट इन नेचर विल ऑलवेज बी इक्वल टू द इंटीग्रल मल्टीपल फॉर्म ऑफ चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन. कब पॉजिटिव? दिया तो पॉजिटिव, देने वाला पॉजिटिव और लेने वाला नेगेटिव. वन मोर क्वेश्चन, विच वन इज ओनली रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस द चार्ज? इसको थोड़ा ध्यान सुनिए. विच वन इज ओनली रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस द चार्ज? कौन है? अभी कुछ लोग कहेंगे इलेक्ट्रॉन है, कुछ लोग कहेंगे प्रोटॉन. ओनली इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन जिससे जाता है उस पर आता है प्लस, इलेक्ट्रॉन जो लेता है उस पर आता है माइनस. सो विच वन इज ओनली रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ चार्ज? इट इज ओनली द इलेक्ट्रॉन. नाउ क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज मैंने बता ही दिया. अब आगे बात करते हैं अवर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज एडिटिव नेचर ऑफ चार्ज. ये कोई टॉपिक नहीं, जनरल बात है, आप समझ जाएंगे इसे तुरंत ही. एडिटिव, ए डबल डी ए टी आई वी ई, एडिटिव नेचर ऑफ चार्ज. इट्स वेरी सिंपल, एक्चुअली इट्स वेरी सिंपल टॉपिक, एडिटिव नेचर ऑफ चार्ज. सो इफ अ बॉडी इज कंटेनिंग सो मेनी चार्जेस, लाइक हियर्स द टू कूलम, प्लस टू कूलम एंड माइनस थ्री कूलम प्लस सिक्स कूलम. So what is additive nature of charges? Total charge will be equal to the general algebraic sum of all the charges present on the body. What is additive nature of charge? It states that total charge present on a body is equal to the algebraic sum of all the charges present on the body. Bhai sab jod do, answer aa gaya. To likh denge q is equal to the plus 2 coulomb minus 3 coulomb plus 6 कूलम. तो आप देख रहे हैं 2 और 3 हो गया 10 और ये हो जाएगा 6, 11 हुआ ना. नहीं ध्यान नहीं दिया. 2 कूलम इज प्लस एंड हियर्स माइनस 3 कूलम. तो अभी इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस 1 कूलम, और या तो करिए प्लस 2 कूलम प्लस 6 कूलम 8 कूलम एंड माइनस 3 कूलम इज इक्वल टू द 5 कूलम. सो हियर विल बी द 5 कूलम. Total charge present on a body is equal to the algebraic sum of all the charges present on the body. And one thing more, and while we are taking the algebraic sum, sign must be taken into account or sign must be considered. Listen again, what is additive nature of charges? Charge which can, total charge present on a body, total charge present on a body is equal to the algebraic sum of all the charges present on that body. And while we are taking the algebraic sum, sign must be considered. So it's the additive nature of charges. Now, after this next topic, and it's very important. Actually, in class 12, all the topics are important. But this topic is related with the class 11th also. So see, what about our next topic? Sorry, one more topic. Ek aur topic bhul rahe hain. And what about this? How we can produce the charge? See here, topic is how can we produce the charges, or how charges can be produced. Actually, topic will be the how charges can be produced. How charges can be produced. Actually, अभी मैं सोच रहा था कूलम्स लॉ के बारे में.
लेकिन मैं ये टॉपिक भूल रहा था इसलिए बताने जा रहा हूँ. हाउ चार्जेस कैन बी प्रोड्यूस्ड. सो द थ्री वे ऑफ थ्री वेज आर देयर बाई विच वी कैन प्रोड्यूस द चार्ज. तीन तरीके हैं, थ्री. पहला वाला क्या है, फर्स्ट इज चार्जिंग बाई कंडक्शन. फर्स्ट इज चार्जिंग बाई कंडक्शन. एक्चुअली आई शुड राइट चार्जिंग बाई कंडक्शन, ठीक है, मैं इतना ही लिख रहा हूं. सेकेंड इज चार्जिंग बाई रबिंग. चार्जिंग बाई रबिंग. एंड थर्ड इज चार्जिंग बाई इंडक्शन. सो द थ्री वी कैन प्रोड्यूस द चार्ज बाई दीज थ्री वेज. वन इज चार्जिंग बाई कंडक्शन, अदर इज चार्जिंग बाई रबिंग, एंड थर्ड इज चार्जिंग बाई इंडक्शन. अभी देखने में लगा ना कंडक्शन के बाद इंडक्शन पढ़ाना चाहिए था, कुछ कारण है. सो कंडक्शन बड़ा सिंपल सा बात है, कंडक्टर आपने कई बार सुना हुआ है. सो इफ हियर इज चार्ज, दिस वन इज चार्ज बॉडी, इट हैज चार्ज. इफ दिस वन हैविंग द चार्ज एंड देयर इज अनचार्ज बॉडी, इस पे चार्ज नहीं है भाई, इस पे ए वाले पर चार्ज है और बी वाले पे चार्ज नहीं है, ए वाले पे चार्ज है और बी वाले पे चार्ज नहीं है. हम चाहते हैं कि बी वाले पर भी चार्ज आ जाए. सो हियर विल बी द वे ऑफ चार्जिंग बाई कंडक्शन. कैसे, एक कॉपर वायर से इन दोनों को जोड़ दें, इस तरह से वी शुड कनेक्ट दीज टू स्फीयर्स बाय द हेल्प ऑफ अ कंडक्टर. कंडक्टर मीन्स बाय विच चार्ज कैन फ्लो. चार्ज मीन्स व्हाट, इलेक्ट्रॉन. बाय विच चार्ज कैन फ्लो. तो अगर ए वाले को जिस पे चार्ज था हमने बी वाले से कनेक्ट कर दिया विद द कंडक्टिंग वायर, तो इसमें से चार्ज चल करके इसमें चलाएगा. तो जब इसमें चलाएगा तो ये वाला भी बन जाएगा पॉजिटिव. देखिए यहां हमने लिख दिया पॉजिटिव इस तरह से, तो ये वाला पॉजिटिव था, इसमें से यहां भी चार्ज आ गया, ये भी बन जाएगा पॉजिटिव. सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाई कंडक्शन. अभी देखो सोचने की बात है, मजेदार है. ये वाला था प्लस और ये भी बन गया प्लस. विच वन इज ओनली रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस द चार्ज, इलेक्ट्रॉन. ओनली इलेक्ट्रॉन इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस द चार्ज. तो भैया जब इलेक्ट्रॉन आता है और इलेक्ट्रॉन जाता है तो प्लस कहां से आ गया इस पे? जानिए कि ये वाला था पॉजिटिव, ये एक मेटेलिक स्फीयर था, और ये वाला क्या था, तो ये वाला अनचार्ज था. तो इस पॉजिटिव की तरफ इधर के इलेक्ट्रॉन खींचे होंगे, जो इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहे होंगे वो क्या हुआ, यहां से खींचे होंगे यहां पे. तो जब इधर से इलेक्ट्रॉन इधर जा रहे होंगे तो इधर का, जैसे मान लीजिए, सपोज कर लीजिए कि टोटल यहां पर जैसे हमने 1 2 3 4 5 की बजाय बनाते हैं 6, ऐसे बनाते हैं 6. इधर में प्लस कितने हैं, तो कहेंगे प्लस 6 है, 6 4 है, 6 प्लस हैं, ध्यान दीजिए. इधर में कितने हैं, तो कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं था, इधर में कुछ भी नहीं था, बी वाला चार्ज ही नहीं था. ये वाला पे प्लस 6 है और ये वाले पे माइनस, फिर समझिए प्लस 6 मीन्स व्हाट, प्लस 6e इज द चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन. अभी प्लस केवल लिखते हैं हम लोग, तो इस वाले पे प्लस है 1 2 3 4 5 6, और इस वाले पे क्या है, तो इस वाले पे कह रहे हैं अभी कुछ नहीं है, हमने वायर से अब जोड़ दिया, अभी जोड़ा. तो इधर में जो फ्री इलेक्ट्रॉन होगा वो इस 6 पॉजिटिव कारण अट्रैक्ट होंगे. तो जैसे सपोज कर लो कि इधर से 1 गया, 1 इलेक्ट्रॉन गया, तो 1 इधर का पॉजिटिव खत्म, ध्यान दीजिए, क्योंकि ये ले लिया, तो जो लेता है वो नेगेटिव, तो 1 पॉजिटिव था, 1 इलेक्ट्रॉन गया, तो इसने 1 दे दिया, इसके पास 1 था, अब इसने 1 इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो ये वाला 1 पॉजिटिव खत्म, लेकिन ये दे दिया इसलिए 1 पॉजिटिव यहां आ गया. तो अभी देखिए यहां पर क्या, अभी और भी पॉजिटिव हैं, ढेर सारे पॉजिटिव हैं, तो 1 इलेक्ट्रॉन इधर, और भाई इधर अट्रैक्शन है, इसके पास पॉजिटिव है, तो 1 इलेक्ट्रॉन और इधर चला गया इस तरह से, फिर 1 इलेक्ट्रॉन और चला गया, तो इधर में भी 3 प्लस हो गया और इधर में भी 3 प्लस हो गया. भाई विच वन इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस द चार्ज, ओनली इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन ही आता है, इलेक्ट्रॉन ही जाता है.
तो ऐसे केस में जो देता है वो पॉजिटिव, जो लेता है वो नेगेटिव। तो यहां पहले सिक्स थे, सिक्स पॉजिटिव था, तो पॉजिटिव था तो पॉजिटिव का नेगेटिव, नेगेटिव क्यों कि इलेक्ट्रॉन का नेचर होता है नेगेटिव, वो अट्रैक्ट हुआ इधर गया, तो जितना प्लस उतना ही माइनस, तो दोनों मिलकर हो जाएंगे न्यूट्रल। तो भाई इधर में पहले सिक्स था, इधर में कुछ भी नहीं था, तो इधर से थ्री वाले आ गए। तो जब थ्री इलेक्ट्रॉन इधर गया तो इधर का थ्री पॉजिटिव खत्म हो गया, लेकिन इधर थ्री पॉजिटिव बन गया। अब भैया ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, अब अट्रैक्शन ही खत्म हो गया। सो हियर विल बी द प्लस थ्री एंड हियर विल बी द प्लस थ्री। तो इस तरह से चार्ज जब चल करके जाता है, सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाई कंडक्शन। फिर से इसको थोड़ा समझ लीजिएगा मेरे वीडियो को रिवाइंड करके, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। ये वाला प्लस थ्री और ये वाला भी प्लस थ्री। सो व्हेन चार्ज इज प्रोड्यूस्ड बाय द ट्रांसफर, बाय द कंडक्शन, देन दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाय कंडक्शन। नाउ सी अबाउट द चार्जिंग बाय रबिंग। हुआ क्या कि जैसे सिल्क थ्रेड ऐसे लटका हुआ है और उसको ग्लास रॉड से हम इस तरह से बीट कर रहे हैं, बीट करना वाला रगड़ दिया, उसको रब कर दिया। सो वाइल वी आर बीटिंग द सिल्क थ्रेड विद द ग्लास रॉड, सो इन दिस वे वाइल वी आर रबिंग दीज टू अगेंस्ट ईच अदर, देन सम ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स गेट ट्रांसफर्ड फ्रॉम ग्लास रॉड टू द सिल्क थ्रेड। ग्लास रॉड से सिल्क थ्रेड पर चला जाता है, तो जब चला जाता है तो हम देखते हैं कि भाई एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव, तो आप जानते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में क्या होता है, अट्रैक्शन। तो जब आप सिल्क थ्रेड को ऐसे ऐसे झाड़ करके साफ कर रहे थे डस्ट वहां से, तो आप देखेंगे कि ग्लास रॉड की तरफ सिल्क थ्रेड नहीं आ पाने लगेगा। ठीक है, ग्लास रॉड की तरफ क्या करेगा, सिल्क थ्रेड नहीं आ पाने लगेगा, बिकॉज इट इज लाइटर देन ग्लास रॉड। सो इन दिस वे वाइल वी आर रबिंग, रबिंग बाय द वे ऑफ रबिंग, इलेक्ट्रॉन गेट ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन बॉडी टू द अनदर बॉडी, बॉडी फ्रॉम विच इलेक्ट्रॉन इज ट्रांसफर्ड एक्वायर्स द पॉजिटिव, एंड द बॉडी विच इज गेनिंग द इलेक्ट्रॉन्स एक्वायर्स द नेगेटिव, एंड नाउ देयर इज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाय रबिंग, चार्जिंग बाय रबिंग। देखिए जो थर्ड वाला है, इट इज चार्जिंग बाय इंडक्शन। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछें कि बताइए पॉजिटिव और पॉजिटिव के बीच में कैसा फोर्स होता है, तो आप कहेंगे रिपल्सन बाय सेम नेचर, और पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में कैसा फोर्स होता है, तो आप कहेंगे अट्रैक्शन बाय अपोजिट नेचर, सो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। लेकिन अगर कहें कि एक बॉडी चार्ज है दूसरा बॉडी अनचार्ज है, तो कैसा फोर्स होगा, तो भाई जब चार्ज ही नहीं है तो फोर्स कैसा होगा, तो ऐसा नहीं है। जानिए यहाँ भी अट्रैक्शन होता है, अभी मैं आपको एग्जांपल दिखाऊंगा। अभी देखिए मेरे पास एक ये है, ये तो करना चाहिए, और एक पेपर पीस ले लेते हैं, देखते हैं। हालांकि पेपर पीस तो लाइटर होना चाहिए, लेकिन फिलहाल लेकर के ट्राई कर लेते हैं, हो सकता है उठ ही जाए। तो बताइए पहला वाला क्या था, पहला वाला था चार्जिंग बाय कंडक्शन, चल करके जाएगा। दूसरा वाला क्या था, चार्जिंग बाय रबिंग, रगड़ करके। एंड थर्ड इज चार्जिंग बाय इंडक्शन, इंडक्शन मीन्स प्रभाव, इंडक्शन मीन्स व्हाट, इफेक्ट। तो देखिए अभी मैं इस पर चार्जिंग बाय रबिंग करने जा रहा हूँ, इस तरह से ऐसे ऐसे खूब रगड़ दिया, इस तरह से ऐसे रगड़ दिया, इस तरह से रब कर दिया, तो इस पर चार्ज प्रोड्यूस हो गया। अब ये पेपर पीस पे तो कोई चार्ज नहीं, अब देखिए क्या होता है, अट्रैक्ट ही नहीं कर रहा है एक्चुअली। ठीक है, फिलहाल पेन भी है, एक और पेन है, इससे ट्राई करते हैं। यू कैन सी हियर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये देख रहे हैं आप, इस तरह से आ गया, इस पर ये आ गया। फिर से ऐसे करते हैं इस तरह से, भाई ये तो न्यूट्रल ना है, यही ना चार्ज हो रहा है रबिंग से। अब देखिए ये अट्रैक्ट कर लिया इस तरह से, ये देखिए लटका हुआ, इस तरह से दिखाई पड़ा होगा आपको, यू कैन सी। तो अब ये वाला यहाँ दो इन्वॉल्व हो रहा है, एक तो है चार्जिंग बाय रबिंग, रब करके मैंने इस पर चार्ज प्रोड्यूस कर दिया, और ये जो अनचार्ज था जब चार्ज बॉडी के नज़दीक आता है तो इसके इफेक्ट से ये भी चार्ज हो जाता है, इफेक्ट। सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाय इंडक्शन, ध्यान दीजिए इसमें चार्जिंग बाय इंडक्शन। व्हेन अ अनचार्ज बॉडी कम्स क्लोज टू द चार्ज बॉडी, अनचार्ज बॉडी पेपर पीस कम्स क्लोज टू द अनचार्ज बॉडी,
then due to this effect of charge body, uncharged body also acquires the charge. So this way of charging is known as the charging by induction. By charging by induction ka mere paas ek aur cheez hai example ki bhai agar rasgulla koi kha raha ho to bina mile hi hum logo ko khud hi lar chune lagta hai. Prabhav effect. To charging by induction. Rasgulle se lar ka chuna, it is induction. टप टप हमको भी चाहिए रसगुल्ला. तो ऐसे केस में ये वाला कहलाता है चार्जिंग बाय इंडक्शन. अब देखिए चार्जिंग बाय इंडक्शन को मैं यहाँ दिखाता हूँ बोर्ड पे. तो जैसे मान लीजिए कि ये वाला हमने क्या कर दिया, इस तरह से एक मेटेलिक स्फीयर ले लेते हैं और यहाँ पर क्या कर दे, इसको इंसुलेटिंग स्टैंड से यहाँ पर ऐसे लगा देते हैं. देखिए इस तरह से ये मेटेलिक स्फीयर है, ये अनचार्ज है और एक चार्ज रॉड को हम इस तरह से इसके नजदीक लाते हैं. ऐसे प्लस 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 इस तरह से लाते हैं. व्हाट इज टॉपिक, टॉपिक इज चार्जिंग बाय इंडक्शन. तो इसको जब लाते हैं तो इस मेटेलिक स्फीयर के पास जो भी नेगेटिव होगा वो भागेगा पॉजिटिव की तरफ. तो थोड़ा सा यहां पर नेगेटिव मीन्स व्हाट, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ अट्रैक्ट होगा, पॉजिटिव की तरफ इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट होगा, ऐसे नेगेटिव आ जाएगा. जब इलेक्ट्रॉन इधर आएगा तो जहां से हटेगा वो पॉजिटिव, तो भागेगा दूर भाई, पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में रिपल्सन. तो इस साइड में क्या आ जाएगा, इस साइड में जितना इस साइड में नेगेटिव आएगा उतना ही इस साइड में क्या आ जाएगा, पॉजिटिव. फिर सुनिए, जितना नेगेटिव उतना ही पॉजिटिव. तो भैया टोटल चार्ज कितना हुआ, टोटल चार्ज जीरो, टोटल चार्ज जीरो. फिर हमने पेपर पीस पर अट्रैक्शन क्यों देखा, सोचिए, क्योंकि असल में पॉजिटिव और नेगेटिव नज़दीक नज़दीक हैं तो इनका जो अट्रैक्शन होता है वो डोमिनेट करता है रिपल्सन के ऊपर जो कि दूर पर है. भाई पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में क्या है, रिपल्सन है, लेकिन रिपल्सन से ज़्यादा क्या है, अट्रैक्शन है. क्यों, क्योंकि ये दोनों नज़दीक हैं. तो उसी तरह से पेपर पीस पर भी एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव आता है, लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव नज़दीक होने से हम इफेक्ट क्या देखते हैं, कहते हैं कि ये अट्रैक्शन है, दिखाई पड़ता है. कहते हैं क्या दिखाई पड़ता है, तो कहते हैं बॉडी चार्ज हो गया. सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाय इंडक्शन. इंडक्शन में देखिए कॉन्टैक्ट में नहीं की बात करेंगे, अगर ये इस मेटेलिक स्फीयर अगर कंडक्टर है और ये भी कंडक्टर अगर इसे टच कराएंगे तो ये इससे निकल के इस पर आ जाएगा. सो दिस वे ऑफ चार्जिंग इज व्हाट, चार्जिंग बाय कंडक्शन. वो नहीं, चार्जिंग बाय इंडक्शन, टच नहीं किया, टच नहीं किया, बिना टच किए ही इफेक्ट आ गया. So this way of charging is known as the charging by induction. फिर सुनिए, when a charged body comes close to the uncharged body, then uncharged body also produces, there will be redistribution of charges, then there will be the charging on the uncharged body. फिर सुनिए, when a charged body comes close to the uncharged body, then due to the redistribution of charges, uncharged body also acquires the charge. And this way of charging is known as the charging by induction. So the three ways of charging, that is charging by conduction. Agar charge chal karke jayega, charging by conduction. Second is charging by rubbing. When we rub two insulating bodies against each other, then electron get transferred from one body to the another body. And this way of charging is known as the charging by rubbing. ग्लास रॉड को सिल्क थ्रेड पर रगड़ते हैं तो ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकल करके सिल्क थ्रेड पर जाता है, ग्लास रॉड बनता है पॉजिटिव, सिल्क थ्रेड बनता है नेगेटिव. दिस वे ऑफ चार्जिंग इज नोन एज द चार्जिंग बाय रबिंग. एंड व्हेन अ चार्ज बॉडी कम्स क्लोज टू द अनचार्ज बॉडी, देन ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ चार्ज बॉडी, अनचार्ज बॉडी ऑल्सो एक्वायर्स द चार्ज ड्यू टू द रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज, एंड इज नोन एज द चार्जिंग by induction. तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछेंगे, बताइए कि a rubbed pen, why a rubbed, how a rubbed pen, one number question will be asked in the board exam, how a rubbed pen attracts the paper pieces. So your answer will be by the charging by induction. इससे ज्यादा नहीं लिखना, only one number का answer इतना ही. When a rubbed pen comes close to the uncharged paper piece, then it starts attracting the uncharged paper piece. How?
answer is charging by the induction. Now the one more topic, and it's the last topic for today. So that is law of conservation of charge. See here, law of conservation of charge. बहुत सिंपल है, आप पहले ही समझ लोगे. तो अभी बताया था ना, जैसे x लिया, if we take one body as a x and another body as a y, x and y, if question is how much charge is there, you can say neither plus nor minus, so both having neutral, so total charge is zero. And if two number of electrons get transferred from x to y, बताओ अब इस पे कितना आ गया, इस पे आ गया, कहेंगे ये वाला लिया, लेने वाला माइनस, कितना लिया तो टू लिया, किसको लिया तो इलेक्ट्रॉन लिया, सो क्यू इज इक्वल टू द माइनस टू, इसको ले देते हैं क्यू एक्स, डेट इज चार्ज ऑन एक्स. एंड व्हाट अबाउट द चार्ज ऑन वाई, तो क्यू सॉरी क्यू, अभी इधर में वाई है क्यू वाई, और इधर में क्या हो गया क्यू एक्स. फिर सुनिए, चार्ज ऑन वाई इज इक्वल टू द माइनस टू एंड चार्ज ऑन एक्स इज इक्वल टू द देने वाला प्लस, कितना दिया टू और क्या दिया ई. सो इनिशियली टोटल चार्ज जीरो, फाइनली कितना हुआ तो कहेंगे चार्ज ऑन एक्स प्लस चार्ज ऑन वाई, क्या आया तो कहेंगे प्लस 2e माइनस 2e इज इक्वल टू द जीरो. तो जो फाइनल इनिशियली था वही क्या है, फाइनली है. इट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम. लिसन, फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम, आइसोलेटेड मीन्स जिसके बारे में बात करूं, अब बाकी के बारे में नहीं सोचेंगे, जिसके बारे में बात कर रहे हैं. फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम चार्ज नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड. भाई लॉ ऑफ कंजर्वेशन तो अपने को रटा रहता है, पूछता है व्हाट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, एनर्जी नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड. इन द सेम वे चार्ज नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, बट वन टर्म विल बी देयर. फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम चार्ज नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड. सो दिस वॉज द टॉपिक्स ऑफ टूडे. वंस अगेन अ रिव्यू, फर्स्ट टॉपिक वॉज चार्ज. If a body either gains electrons or lose electron, then body gets charged. Body which one is losing electron acquires the positive, and body which is gaining the electrons acquires the negative. Next, formula of charge, Q is equal to the plus minus n e. What is n? N is the number of electrons transferred. What is e? E is the charge on an electron. What is value of E? Is equal to the 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. Now after that, what was the topic? Some of the numericals was there. Additive nature of charges. Total charge present on a body is equal to the algebraic sum of all the charges present on the body. And while we are taking the algebraic sum, we must consider their sign. Then after it, we have discussed one more topic, that is the charging, different way of charging. It was charging by conduction, chal karke jayega, charging by rubbing, rub karke, charging by induction, by the effect. And the last topic, it was the law of conservation of charge. For an isolated system, charge neither be created nor be destroyed. To aap iska notes bana lijiyega. Aaj ke liye filhal itna hi. अगले क्लास में मैं बात करूंगा अबाउट द कूलम्स लॉ. सो बी रेडी टू कंप्लीट योर होल सिलेबस. थैंक यू.